अस्सलाम वालेकुम नाजरीन मैं सैदायरा आबदी आपकी मेज़बान आज आपकी ख़िदमत में ख्वाबों की हकीक़त पर अपने अपने कलील इल्म की बुनियाद पर एक पोस्ट पेश करूँगी बसमल अला रहीमसलासलम अल खैरम्बिया वालमरसलिन वाल तबीन ताहरीन ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد सबसे पहले हम देखते हैं कि ख्वाबों की हकीकत क्या है हमारी ज़िंदगी में देखिए हमारा ये जो जाहरी जिस्म है ये मट्टी का बना हुआ है और हमारा जो दूसरा जिस्म है वो हमारी रूह है जो मिनजान परवर दिगार है जब तक हम ज़िंदा रहते हैं रूह हमारी साथी बनी रहती है जब हम मर जाते हैं तो रूह चूंकि खुदा की तरफ से होती है तो वो खुदा की जानब लौट जाती है इस मट्टी के जिस्म की हकीकत क्या है? इस मट्टी के जिस्म की हकीकत यह है कि अल्लाह ताला ने हमारे हमें जीने के लिए एक निजाम दिया है उस निजाम का हिस्सा दिन और रात रखा है बुनियादी जो हिस्सा है अब हमने दिन भर बारह घंटे सोना है बारह घंटे जागना है अभी आपकी मर्जी है आप बारह घंटे सोएं या दो घंटे सोएं लेकिन अल्लाह ने रखा है आधा आधा हिसाब आधा ख्वाब आधी बेदारी हम काम करते हैं दिन भर काम करते हैं औरत अपने फील्ड में काम करती है मर्द अपने फील्ड में काम करते हैं काम, है। काम दोनों को करना होता है अब थक गए नोए आदम थक गई काम करके दिन भर किसी ने पत्थर ढोए किसी ने ईटें ढोई किसी ने दफ्तर में काम किया काम किया यही औरत का है अब रात हो गई मगरिब हो गई मगरिब की नमाज भी गुजर गई मगरबंद की खाना भी खा लिया अब नींद में हमारे हवास दाखिल हो गए हम चाहें ना चाहें लेकिन नींद तो आनी है कहते हैं नींद तख्तेदार पर भी आ जाती है अब हमें सोना है अल्लाह मियाँ ने कहा जाओ अब सो जाओ दिन भर इस बदन से काम लिया है तो सो जाओ अब हम चले गए बिस्तर पे सो गए अब रूह आज़ाद हो गई अब हमारा जिसम तो सो रहा है बेहिस हरकत बहुत से बहुत करवटें बदल ली। और रूह हमारी सैर सपाटों को चली गई कहाँ गई ये अल्लाह को मालूम है कि वो कहाँ कहाँ जाती है अल्लाह के हुक्म से अब रूह ने मनाजिर का मुशाहिदा किया और मनाजिर का मुशाहिदा करके वो हमारे दमाग के हार्ड डिस्क को भेज दिया कुछ को हार्ड डिस्क में भेजा कुछ को नहीं भेजा हार्ड डिस्क में वह यूँ ही दाएँ बाएँ हो गए याद भी नहीं रहा ख्वाब क्या देखे थे लेकिन हार्ड डिस्क में जो भेजा जो ख्वाब भेजा वो फ़िक्स हो गया जाके पूरे का पूरा फ़िक्स हो गया जब हम जागे तो फिर ख्वाब ऐसा महसूस हुआ कि ये तो हम वहाँ मौजूद थे या वो हमारे पास मौजूद था या थी सारा मंजर हमारे दिमाग में बेदार हो गया और हमें याद आ गया ख़्वाब का एक एक अंसर याद हो गया ख़्वाब के अनासर होते हैं ख्वाब अनासर पर होता है क्योंकि बहुत थोड़ी देर का होता है ना कोई सारी रात का ख्वाब थोड़ी होता है तो इस तरह से हमें ख़्वाब नज़र आते हैं ख्वाब हमारे लिए मुस्तबिल की पेशींद गोयाँ भी करते हैं अच्छाई से भी आगाह करते हैं अच्छा वक्त आने की आगही देते हैं और हमारी ज़िंदगी में आने वाले खतरात से भी हमको आगाह करते हैं अब मैं आपको अपना एक छोटा सा ख्वाब बताती हूँ यूँ हुआ ये सन उन्नीस की बात है जब मेरे साहबज़ादे पढ़ने के लिए एन लाहौर चले गए और गुज़र गया साल साल तो चुटकियों में गुजर जाता है पता भी नहीं चलता है और फिर एक रात ये सन पचासी चल रहा था मिड सन पचासी सन चौरासी के मिड में गए थे सन चौरासी का और सन पचासी का मिड था मैंने ख्वाब में देखा मैं एक नदी के चौड़ी नदी के किनारे पर चढ़ रही हूँ यानी उतर के मैं गुज़र के अब मेरे मैं चढ़ रही हूँ मेरे हाथ में जरदे का एक थैला है ट्रांसपेरेंट जो प्लास्टिक के आजकल चलते हैं जब मैं ऊपर जा रही हूँ तो मैंने देखा अचानक एक जानब से सिया रंग का कुत्ता आया है और उसने जर्दे के थैले पर अपने अगले पंजे बग़ैर नाखून निकाले हुए और वो उसके ऊपर टच करने लगा है जैसे वो आ, मांग रहा हो मैंने जब आ, गर्दन मोड़ के उसको देखा तो उसने मेरी जानब देखा और उसकी आँखों में सवाल था कि मुझे ये चाहिए जरदा बस कुल इतना ख्वाब था मेरी आँख खुल गई मैंने उसी वक्त ख्वाब में अल्लाह ने मुझे ताबीर दी कि बेटे की पोजीशन आई है नाजरीन यकीन कीजिए कि दोपहर हुई और रात गुजर के जब दोपहर हुई तो एक बजे माशाल्लाह बेटे का फ़ोन आया कि उनकी कॉलेज में पोजीशन आई है कैसे पता चला मुझे जरदा खुशी की अलामत थी ख़ुशी में खाने वाली चीज़ है और कुत्ता से रंग का ये जिन्नात की तरफ से मुझे वो थी कि मैं उनका हक अदा करूँ कि मेरे घर में एक बड़ी खुशखबरी आई है खुशी आई है और फिर मैंने दिया जरदा पका के उनके लिए रखा मैंने जहाँ मुझे रखना था तो ये है ख्वाब की हकीकत आगही दी कि खुशखबरी आने वाली है ख्वाब ने दी अब ये तो एक अलग चीज़ थी कि उसमें जिन्नात भी शामिल हो गए मेरी खुशी में जिन्नात भी शामिल हो गए अलहदुल्ल अब देखिए मैं सदना हज़रत ईसा ना का ख्वाब बता, वाक़ बताती हूँ ख्वाब नहीं आप अपने हवारीयों के साथ बैठते थे बस्ती के बाहर बैठते थे तबलीग करते थे जो कुछ भी आपका वो था घेरे में बैठे रहते थे बातें करते रहते थे एक दिन एक शख्स दौड़ता हुआ आया परेशान हाल शख्स उसने कहा या ईसा रूहुल्ला मुझे बताइए मैंने बड़ा परेशान कन ख्वाब देखा है इसकी ताबीर बताइए मैंने देखा कि मैं एक मैदान में हूँ अचानक मेरे ऊपर एक शेर धाड़ा है और मैं उस शेर को जब मैंने देखा है तो मैं दौड़ता हुआ एक जानब भागा हूँ मुझे एक कुआँ नज़र आया है और कुएँ में एक दरख्त है और दरख्त की जड़ें लटक रही हैं मैंने शेर से बचने के लिए दरख्त की जड़ पकड़ी और लटक गया और शेर मेरे क़रीब आ गया अब मैंने तो खौफ के मारे कुएँ के अंदर झांका कि अगर मैं गिरूं तो कितनी गहराई है तो कुएं की गहराई में मैंने देखा कि एक बहुत बड़ा अजदहा मुंह खोले हुए है मुझे निगलने के लिए कि कब मैं गिरूं और मुझे खा ले फिर मेरी नज़र ऊपर गई तो जिस जड़ से मैं लटका हुआ हूँ वो जड़ दो परिंदे उस पर बैठे हैं एक स्याह रंग का है एक सफेद रंग का है और दोनों उस जड़ को कुतर रहे हैं मेरी हालत गैर हो गई है सोच के कि जब मैं गिरूंगा ऊपर से गिरूंगा तो मैं अशदहे के मुंह में जाऊंगा। अब आप मुझे बताइए कि इस परेशान ख्वाब की क्या ताबीर है जनाब ईसा सलाम ने फ़रमाया पहले उसको तसली से बिठाया फिर कहा कि ये ख्वाब आ गई है इसको समझो जड़ की जो जिस जड़ से तुम लटके हुए हो ये तुम्हारा तारे हयात है ये तुम्हारी ज़िंदगी है और जो ऊपर परिंदा दो परिंदे एक सफ़ेद एक सियाह इस जड़ को कुतर रहे हैं वो दिन रात के चौबीस घंटे हैं चौबीस घंटे गुज़रते हैं और तुम्हारा तारे हयात सिमटता जाता है सुकड़ता जाता है जिस दिन परिंदे ये काट देंगे उस दिन तुम जो जिसको तुमने अजदहा देखा है वो तुम्हारा वो तुम्हारी कब्र है तो उस शख़्स को इत्मीनान हुआ इस ख्वाब की ताबीर से और उसने यकीनन उसने अपने आप को कुछ ना कुछ वो किया होगा लेकिन ख्वाब का किताबी हज़रत सैयद हजरत सैद सलाम ने सैदना नबीना ने यही दी थी अब हम देखते हैं ख्वाब के अनासिर क्या होते हैं ख्वाब के अनासर वो होते हैं जिसमें आपको अगज़ करना होता है कि ख्वाब क्या कह रहा है ये आपका अपना काम होता है अब आपके अब देखिए हम हजरत सलाम के ख्वाब के अनासर को देखते हैं जब उन्होंने देखा कि चाँद सूरज सितारे उनको सजदा कर रहे हैं और ये ख्वाब उन्होंने अपने वालद ग्रामी को बताया उन्होंने कहा कि इस ख्वाब का किसी से तस्करा नहीं करना उन्होंने देख लिया वो ख़ुद भी चूँकि नबूत के उहदे पर सरफराज थे तो उनको मालूम हो गया कि आगे नबूत मिलने वाली है अब ये तो एक अलग बात थी कि नबूत मिलने से पहले उनको कितनी बड़ी बड़ी आज़माइशों से गुज़रना पड़ा फिर देखिए आप हज़रत इब्राहीम का ख्वाब के जब आप तशरीफ़ लाए हज़रत इसमाई सलाम के पास और आपने कहा कि बेटा मैंने देखा है कि मैं तुमको राह खुदा में कुर्बान कर रहा हूँ तो हज़रत इस्माइल सलाम के आप अल्फाज पर ग़ौर कीजिए कि अब्बाजान आपका ख्वाब ख्वाब परेशान नहीं है यह सच्चा ख्वाब है क्योंकि आप तो सोते ही बहुत कम हैं और जब आप सोए हैं इतनी थोड़ी सी देर में तो खुदा ने आपको ये ख्वाब दिखाया है आप अपने ख्वाब पर अमल कीजिए मैं इतात के लिए हाजिर हूँ अब देखिए कि इस ख्वाब में ना तो ताबीर उलट थी ना कोई हेर फेर था सीधी सी सीधा सा ख्वाब था कि मैं बेटे को कुर्बान कर रहा हूँ तो ये ख़्वाब का एक ख्वाब के तमाम अनासर जो थे बस वो इस पर थे कि मैं ख़ुदा की राह में कुर्बान कर रहा हूँ बहुत से ख्वाब ऐसे होते हैं जिनके अनासिर अनासर बहुत से होते हैं फिर दिमाग उनको भुला देता है लेकिन बहुत से ख़्वाब ऐसे होते हैं कि जिनके अनासिर अनासर इतने पुख्ता नज़र आते हैं कि वो फिर भुलाए नहीं जाते हैं वो मुकम्मल होते हैं जैसे कि हम देखते हैं कुरने पाक में ख्वाब का तस्करा है जब बादशाह ने देखा कि सात दुबली गायें हैं सात मोटी गायें हैं और मोटी गायें दुबली गायें मोटी गायें को खा रही हैं देखिए मैं इस वक्त चूँकि मेरे पास उसका वो नहीं है मैं कुर मजीद से देख के तसी कर दूंगी बहरहाल एक किस्म की गाय दूसरी कस्म को खा रही हैं और जब ताबीर का वक्त आया तो फिर कैदी को बुलाया गया यानी हज़रत सलाम को जब हजरत यूसुफ सलाम आए अपनी शरात मनवा कर तो फिर उन्होंने बताया कि कहत आएगा और कहत के लिए पहले से इंतज़ाम करना है तो ये देखिए कि अनासिर अनासर क्या नज़र आए कि रिस्क घट रहा है और रिस्क को जमा कर लेना है इतना जमा कर लेना है कि कहत के दिनों में परेशानी ना हो तो इस जब हम अपनी अकल को बरुए कार लाते हैं तो फिर हमारे ख्वाबों का शुरू पुख्ता होता जाता है हम अपने शौर को किस तरह से पुख्ता कर सकते हैं जब तक हम अपने शौर को बालीदगी नहीं देंगे हम अपने शौर को बालीदगी देंगे तब जा के हमारा लाशूर जो है वह पुख्तगी की जानब बढ़ेगा और हमारे ख्वाब हमको सच्चे उससे आगही देंगे हालात आग से बस आज का इतना ही वो है मेरी पोस्ट इतनी ही थी इन अगली पोस्ट तक के लिए खुदा हाफिज़ ना सिर व आखिर उ दावाना अलहमद रब ला रबालमीन वसलात वसलाम खैरसलिन बहुत सी दुआओं के साथ अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए खुदा हाफिज़ ना